दोस्तों वीडियो में आप देख सकते हैं एक शख्स जो है स्टूल पे बैठ के बिरयानी खाने में मसरूफ़ है और दुकानदार दुकान के अंदर है। अब दो डाकू आए, एक जो है वो दुकानदार से बातों में लगा हुआ है और दूसरा जो है वो अंदर की जानिब आ गया है। अब ये जो बिरयानी खा रहा है, इसने ये बिरयानी की प्लेट रखी और ये भागते हुए उसने उसकी गन छीन ली। ये गन छीनते हुए दुकान से बाहर चला गया। डाकू ने उस लेफ्ट साइड की तरफ दौड़ लगा दी, दूसरे डाकू ने भी दौड़ लगा दी। इसने शायद गन छीन ली, देखें ये गन छीनी है तो इसलिए ये भी डाकुओं के पीछे गन समेत भाग